نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج وقال تعالى في موضع آخر فصل لربك وانحر عزیز بزرگان دین میرے نوجوان ساتھیو عزیز بچوں اور میری پیاری مائیں اور بہنیں تحمید و تکبیر تسبیح و تحلیل تعریف و توصیف صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے اور اس مختصر سی حمد کے بعد میرے اور آپ کے آقا جناب محمد الرسول اللہ پر درود و سلام ہو اور اس کے بعد تمام اجماع امت پر کہ جنہوں نے اس دین اسلام کو بڑے امانت اور دیانت کے ساتھ ہم تک پہنچایا میرے دینی بھائیو قرآن مجید میں 25 انبیاء کرام کا تذکر آیا اور اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ بڑے ہی شرح و بسط کے ساتھ کیا گیا ہے قرآن کے 30 پاروں میں 25 سورتوں میں 250 آیات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آیا اور 25 صدیاں گزر گئی ہیں اس کے باوجود بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام اور آپ کا قرآن کریم میں جو ہے 69 مرتبہ قرآن کریم میں نام درج ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی ناموں سے یاد کیا ہے کسی جگہ خلیل کہا کسی جگہ معمار بیت اللہ کہا کسی جگہ پر پدر ذبیح اللہ جد الانبیاء مقتدا اور پیشوا
صدیق النبیہ اور مہمان نواز ترجمان توحید حلیم اور کریم کہا گیا۔ اللہ نے اپنے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ملت ابراہیمی کی اتباع کیجئے، کیونکہ وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ اور پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَنْ يَرْغَبْ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِيَ نَفْسَهُ، یہ ملت ابراہیمی سے جو ہے وہی شخص منہ موڑ سکتا ہے جو بیوقوف اور احمق ہے۔ اور بہت سارے خصوصیات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کیے گئے، لیکن آج ہم اس خطبہ جمعہ میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کا تعلق نماز کی اہمیت اور فضیلت سے کیسا رشتہ رہا۔ میرے عزیز دینی بھائیو، جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیوی بچے کو جو ہے اللہ کے حکم سے بے آب و بگیاہ میدان میں چھوڑ کر چلے آئے، اس وقت رب کی بارگاہ میں آپ دعا کرتے ہیں، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ، اے اللہ میری آل و اولاد کو ایسے بے آب و گیاہ میدان میں چھوڑے جا رہا ہوں اور تیرے مقدس گھر کے پاس چھوڑ رہا ہوں تاکہ یہ نماز کو قائم کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی آل و اولاد کو جو ہے اس کے بے آب و گیاہ میدان میں چھوڑنے کے مقصد کو بیان کرنے کے بعد رب کے بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، لیقیم الناس لیقیم الصلاۃ، تاکہ وہ نماز کو قائم کرے۔ میرے عزیز دینی بھائیو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اولاد کو چھوڑنے کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی بیان کر رہے ہیں کہ تاکہ میری اولاد وہاں پر جو ہے نماز کو قائم کرے۔ اور پھر جس کی ابتدا ہم کر رہے ہیں، قرآن کریم میں حضرت ابراہیم کے بعد آپ کے بیٹے اسماعیل کا ذکر کرتے ہیں۔ سورۃ مریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور حکم کا کہہ رہا ہے، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسماعیل انہو کان صادق الوعد وکان رسول النبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بندے اسماعیل کو یاد کرو جو اپنے وعدوں کو پورا کرنے والا رسول اور نبی تھا، اور وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیہ، وہ ہمارا ایسا بندہ تھا اپنے گھر والوں کو نماز کا زکاۃ کا حکم دیا کرتا تھا، اور پھر وکان عند ربہ مرضیہ، وہ اللہ کے پسندیدہ بندوں میں اس کا شمار تھا۔ میرے عزیز دینی بھائیو، حضرت اسماعیل کے صفات کا ذکر کرنے کے ساتھ کن صفات کا ذکر کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ؟ اپنے اہل عیال کو نماز کا حکم کر رہا ہے، زکوٰۃ کا حکم دے رہا ہے، اور اسی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وکان عند ربہ مرضیہ، وہ اللہ کے پاس پسندیدہ لوگوں میں سے تھا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے لوگوں کا ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ فرمایا، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین ومن ذریت آدم ومن من حملنا مع نوح اور ومن ذریت ابراہیم و اسرائیل ومن من ہدینا واجتبینا واذا تتلى علیہم آیات الرحمن خروا سجدا و بکیا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کی اولاد پر جو ہے انعام و اکرام کا ذکر فرمایا، اور حضرت ابراہیم، حضرت اسرائیل، یعقوب کی اولاد کو جو ہے ہدایت کے لیے چن لیا، اپنے دین کے لیے پسند کر لیا، اور ان کی صفات کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیَاتُ الرَّحْمَنِ خَرُّوا سُجَّدًا، جب اللہ کی آیتیں ان پر تلاوت کی جاتی ہیں تو جو ہے وہ روتے ہوئے سجدے میں گر جاتے ہیں۔ ان کی اچھی اولاد کا ذکر فرمایا، پھر ان کے بعد پیچھے آنے والے نالائق اولاد کی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کر کے فرمایا، فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا، ان کے بعد ایسی ناخلف اور ایسی نالائق اولاد آئی
उन्होंने सबसे बुरे कामों में सबसे बुरा काम ये किया, अदा उस सलात, उन्होंने नमाज को ज़ाय किया। वत्तबा उस शहवात, अपने दिलों की ख्वाहिशात की पैरवी की। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उसके बावजूद भी जो है फसौफ़ यलकौन गैया, इसके बाद कहा उनको गए नाम के जहन्नम के गड़े में दाखिल करेगा, और उसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने तौबा के दरवाज़ों को खुला रखा। इल्ला मन ताबा व आमन व अमिला सालिहन, जिसने तौबा किया, अमले सालिह किया, फिर अल्लाह तबारक व तआला फ़ौलाइका यदखुलूना जन्नत, और उन सारे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में दाखिल करेगा। वला युज़लमून शैया, उनके साथ किसी तरह की जुल्म ज़्यादती नहीं होगी। इन सारे बातों को बयान करने के बाद आगे मैं आपको बात बयान करूँगा, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जो है नमाज की बड़ी अहमियत थी, और ख़ास तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा व अहदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिर बैतिय लित्ताइफीन वल आकिफीन वर रुक्अय सुजूद। अल्लाह तबारक व तआला जो हज़रत इब्राहीम हज़रत इस्माईल से जो है इस बात का वादा लिया कि अल्लाह तबारक व तआला जो है ताइफीन के लिए, आकिफीन के लिए, रुको सुजदूद करने के लिए अल्लाह के घर को पाक और साफ रखें। और फिर दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया व इज़ बव्वअना इब्राहीम मकान अल बैत अल्लाह तुशरिक बी शैया, और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम को इस बात की ताकीद की कि उसके घर को शिर्क से पाक और साफ रखें, और उसके घर को ताइफीन के लिए, कायमीन के लिए, रुकू सुजूद करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला पाक और साफ रखें। मेरे अजीज दीनी भाइयों, नमाज एक ऐसी इबादत है जो बंदे को अल्लाह से करीब करती है। अल्लाह तबारक व तआला ने शायद इसीलिए कहा वस्जुद वक्तरिब, सजदा करो, अल्लाह से करीब हो जाओ। सजदे से मुराद नमाज है। अल्लाह ने कुरान करीम में बहुत सारी जगह पर नमाज को सजदे से याद किया। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जो है कद अफलह मन तज़क्का वज़कर इस्म रब्बिही फ़सल्ला बल तुथिरूना अल-हयात अद-दुनिया, तहकीक के वो लोग कामयाब व कामरान हो गए जिसने अपने आप को पाक किया, अपने रब के नाम को याद किया, अपने रब के जिक्र को याद किया, फ़सल्ला, और फिर नमाज पढ़ी। इन हाज़ा लफ़ी सुहफ़िल ओला, और बेशक ये बात जो है पहले सहीफ़ों में भी थी, हज़रत इब्राहीम और मूसा के सहीफ़ों में बात मौजूद थी। मेरे अजीज दीनी भाइयों, आज हमको जो है इन सारी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को देखने के बाद आपको जो है नमाज की पाबंदी, आपकी नमाज की पाबंदी की सिफात को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में ज़िक्र किया। हमको जो है गोश्त और बोटी तिक्का खाने की सुन्नत तो याद रही, लेकिन नमाज की पाबंदी हमको याद नहीं रही। भला बतलाइए, कुर्बानी के बगैर नमाज की कबूलियत हो सकती है, नमाज कबूल हो सकती है, लेकिन नमाज के बगैर किसी की कुर्बानी कबूल नहीं हो सकती। जो दाइम तरके सलात है, जो हमेशा का नमाज को छोड़ने वाला है, उसकी कुर्बानी हरगिज़ हरगिज़ कबूल नहीं हो सकती। ये उम्मत का अलमिया है। ईद की नमाज में तो बड़े तज़ को एहतिसाम से शरीक हो जाता है, लेकिन सुबह की नमाज में बदबख्त गायब और खासिर गायब और जो है गायब रह जाता है। भला बतलाइए, एक फरीजे को तर्क करता है और सुन्नत मुअक्कदा की इतनी जो है पाबंदी से उसकी अदा करने की कोशिश करता है। मेरे अजीज दीनी भाइयों, जो शख्स सुबह की नमाज के लिए जाग गया, शैतान पर सबसे पहली फतह पा गया। आज हमारी उम्मत का अलमिया क्या है? आज हम जो है 20-25-50 हज़ार के हम जो है जानवर खरीद चुके हैं, उसको जो है पालने पोसने में इतना एहतमाम कर रहे हैं, नमाज का उसके साथ किसी तरह का एहतमाम नहीं। नमाज हमारे ज़िंदगी से गायब है। मेरे अजीज दीनी भाइयों, उस बकरे से, उस जानवर से, उसके गोश्त पोश्त का तो इंतज़ाम उसके घर में हो सकता है, कुर्बानी का इंतज़ाम, कुर्बानी का जो सवाब है, उस सवाब से वो महरूम रह जाएगा। मेरे अजीज दीनी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में जो वत्तखज़ु मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला कहा, हज़रत इब्राहीम सबसे पहले जो है कुर्बानी पहले नहीं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सिफात ने बार बार तज़किरा जो है नमाज का कर रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की
मकाम को जिस जगह पर नमाज अदा की उसको जाए नमाज बना लीजिए। और हम जो है हमारी ज़िंदगी से ईद नमाज को पूरी तरह हम खारिज कर चुके हैं, कुर्बानी का इतना अहतमाम और नमाज का हमारी ज़िंदगी से बिल्कुल गायब, भला बतलाइए हमारी कुर्बानियों का क्या हाल होगा। मेरे अजीज दीनी भाई, हमारे अपने ज़िंदगी में अपने कामों के मुकाबले में जो है अल्लाह की याद, उसकी बुजुर्गी व बड़ाई को कायम व दायम रखने के लिए उस काम को हम कुर्बान नहीं कर सकते। और खरीदे हुए जानवर पर जो है छुरी को बड़ी आसानी से हम फेर देते हैं। मेरे अजीज दीनी भाई, उस शख्स की कुर्बानी नहीं है जो शख्स जो है नमाज का पाबंद नहीं है, जो शख्स नमाज का पाबंद नहीं है। मेरे अजीज दीनी भाई, ये उम्मत का बहुत बड़ा अलमिया है कि उम्मत का सब बहुत बड़ा तबका जो है बेनमाजी है और कुर्बानी के मामले में सबसे आगे है। अपने जानवरों को जो है फख्र मुबाहात के लिए जो है अपने दुकान के मकान के सामने बांधता है, लोग मेरे जानवर को देखें, मेरे बकरे को देखें, कि उसको जो है खान पान का इतने अहतमाम करता है, उसके जो है घास फूस की इतना सख्ती से अहतमाम करता है जितना कि उसे नमाज के लिए उसको अहतमाम करना चाहिए था। मेरे अजीज दीनी भाई, ईद के मौके पर आप देखेंगे कि सुबह की नमाज में जो है कितने लोग रहते हैं। नमाज क्या सिर्फ पेशमाम पर फ़र्ज़ है, अजान देने वाले पर फ़र्ज़ है, मस्जिद के मुतवल्ली पर फ़र्ज़ है, क्या और लोगों पर फ़र्ज़ नहीं? जबकि जो है अपने घरों के सामने दो दो तीन तीन जानवर कुर्बानी के मौजूद हैं। लेकिन मेरे भाई, कुर्बानी एक सुन्नत है लेकिन नमाज भी एक जो है बहुत बड़ा अहम फरीज़ा है, जो जिसके नाम पर हम सुन्नत अदा कर रहे हैं। और वो अपनी ज़िंदगी में नमाज से जो है इतना पाबंद था, नमाज का जो है इतना पाबंद था कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसका बार बार कुरान में जिक्र फरमाया उसके साथ। मेरे अजीज दीनी भाई, कुरान करीम में फरमाया फसल्ली लिरब्बिक वन्हर, कुर्बानी को नमाज का जिक्र फरमाया, पहले नमाज का जिक्र फरमाया, फसल्ली लिरब्बिक, पहले अपने रब के लिए नमाज का एहतमाम करो, नमाज पढ़ो, वन्हर, उसके बाद कुर्बानी करो। मेरे अजीज दीनी भाई, हमारी ज़िंदगियों से नमाज गायब है, कुर्बानी हाजिर है। मेरे अजीज दीनी भाई, कुरान करीम में फरमाया अकीमुस्सलात वला तकुन मिनल मुशरिकीन, बात देखिए कितनी बेहतरीन है, अकीमुस्सलात वला तकुन मिनल मुशरिकीन, नमाज को कायम करो, मुशरिकों में से मत हो जाओ। नमाज को कायम करने के बाद मुशरिकों की लिस्ट में से वो शख्स निकल गया। और जो शख्स नमाज को छोड़ दिया उसका नाम सीधे मुशरिकों की लिस्ट में आ गया। और फिर कितनी बेहतरीन बात है मेरे अजीज दीनी भाई, जिस तरह से जो है बेनमाजी की कुर्बानी जायज़ नहीं, बिल्कुल उसी तरह से जो है मुशरिक की कुर्बानी भी हरगिज़ कबूल नहीं होगी। मुशरिक वही नहीं जो दरगाह पर जाता है, मुशरिक वही नहीं जो गैरों पर गैरुल्लाह के नाम पर जो नज़र व नियाज़ें करता है, मुशरिक वो भी है जो नमाज का तारिक है, नमाज को छोड़ने वाला भी मुशरिक है। कुरान करीम में देखिए अकीमुस्सलात वला तकुन मिनल मुशरिकीन, नमाज को कायम करो, मुशरिकों में से मत हो जाओ, नमाज को कायम करके जो है तौहीद परस्तों में अपने नाम को शामिल करो। मेरे अजीज दीनी भाई, तौहीद परस्तों के लिए और फिर मुशरिकों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जो है एक चीज़ मैं आपको बताऊं, आज हम जो है बहुत सारे लोग नमाज का अहतमाम भी करते हैं और नमाज का अहतमाम करने के बाद जब हमारी ज़िंदगी का खात्मा हो जाता है, हम इस दुनिया से चले जा रहे हैं, हमारी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र जब हम शुरू होता है तो लोग हमारे जो है जनाजे की नमाज़ पढ़ते हैं। मेरे अजीज़ भाई, आप लोगों की नमाज जनाजा जो है मुझे उस वक्त फ़ायदा देती है जब मैं अपनी ज़िंदगी में मेरी नमाज में पढ़ता हूँ। मेरी ज़िंदगी में अगर नमाज है तो जो है औरों की जनाजे की नमाज़ मुझे फ़ायदा देती है। अगर मैं बेनमाजी हूँ, तारीख़ सलात हूँ, तो ऐसी सूरत में आप लोगों के नमाज जनाजा जो है मेरे हक़ में जो है किसी तरह फ़ायदा नहीं देती। मेरे अजीज दीनी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने जो है मुशरिक को भी जो है मुशरिक की कुर्बानी भी कबूल नहीं करता, मुशरिक की नमाज भी कबूल नहीं करता। बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने तौहीद परस्तों का सूरह कहफ में जिक्र फरमाया, उनके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने कुत्ते का भी जिक्र फरमाया, कल्बुहुम बासितुन ज़िराइही बिल वसीद,
उस कुत्ते को देखो कि अपने बाजू फैला हुए बैठा हुआ है। अल्लाह तबारक व ताला ने जो है वो कुत्ता तौहीद परस्तों की वो साथ होने की वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने उसका जिक्र फरमाया, उन तौहीद परस्तों के साथ होने की वजह से अल्लाह उनके साथ जिक्र फरमाया कुरान करीम में। बिल्कुल इसी तरह से जो है जो आज हम जो है एक गाय में सात हिस्से जो हम करते हैं, हमारे साथ कौन कौन होते हैं इसका ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। आया हमारे हिस्से में जो है नमाजी लोग हैं, तौहीद परस्त लोग हैं। अगर एक भी उन सात हिस्से में बेनमाजी है, अगर एक भी हमारे साथ उन सात हिस्सों में अगर मुशरिक है, तो उन सारे सातों लोगों की कुर्बानी ज़ाया हो गई, अकारत हो गई, बेकार हो गई। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों की कुर्बानी हरगिज़ हरगिज़ कबूल नहीं करता। बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने जो है कुत्ता होने के बावजूद तौहीद परस्तों के साथ उसका जिक्र फरमाया, और फिर قال يا نوح انه ليس من اهلك انه عمل غير صالح فلا تسالن ما ليس لك به علم اني اعوذك ان تكون من الجاهلين। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को जो है अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बेटे के बारे में सिफारिश करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने कहा انه ليس من اهلك, आय नूह वो तुम्हारे जो है घर वालों में से नहीं है, और वो जो है उसका अमल बिल्कुल गैर सवाल था, और हमारे से ऐसा सवाल मत कर जिसका तुझे इल्म नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ख़ास ताकीद कर रहा है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कि तुम जो है अगर ऐसा सवाल करोगे तो हम तुम्हारा शुमार नादानों में करेंगे। मेरे अजीज दीनी भाइयों, घर में पैदा होने वाली औलाद को अल्लाह तबारक व तआला जो है तौहीद और शिर्क का जो है फ़र्क ना करने की वजह से, शिर्क को अपनाने से तौहीद को ठुकराने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने नबी के घराने से अलग कर रहा है। भला बतलाइए एक मुशरिक का जो है कुर्बानी में शामिल होना कैसे जायज़ हो सकता है? एक बेनमाजी को जो है उन सात हिस्सों में जो है बेनमाजी का कोई हिस्सा नहीं। अगर कोई आदमी बेनमाजी को उसमें शामिल करता है वो सारे हिस्से जो है नाकाबिल कबूल हो जाएंगे, रद्द कर दिए जाएंगे। मेरा जी हमको जो है इसका ख़ास ख्याल रखना चाहिए। मेरे अजीज दीनी भाइयों, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है आमाल की कबूलियत की भी इतनी फ़िक्र करते थे, हमको भी इतनी करनी चाहिए। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व ताला ने अपने आमाल की कबूलियत की हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कितनी सख्ती से जो है कितना उनको डर लगा रहता था, हालांकि अल्लाह के हुक्म से जो है काबतुल्लाह की तामीर कर रहे हैं, अल्लाह ही ने हुक्म दिया है काबे की तामीर करने का, उसके बावजूद काबे की तामीर करते हुए अल्लाह से इस बात की दुआ कर रहे हैं रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम, ऐ रब हमारे से जो है ये जो हम काम कर रहे हैं तकब्बल मिन्ना, इससे तो इस अमल को हमारा जो है कबूल कर ला, ऐ अल्लाह तो इस अमल को तो कबूल कर ले, बेशक तू सुनने वाला और जानने वाला है। मेरे अजीज दीनी भाइयों, आज हम जो है बहुत सारी सुन्नतें हम याद रखते हैं, लेकिन नमाज जैसे अजीम फरीज़ा जो अम्बिया की सुन्नत रही, अम्बिया इस पर सख्ती से कारबंद रहे और अम्बिया इसको जो है सख्ती इस पर अमल करते थे, और इस मामले में जो है किसी तरह के जो है आगे पीछे और आना कानी से काम नहीं लिया करते थे, तो हम जो है उन अम्बिया की बड़ी सुन्नत को छोड़कर छोटी सुन्नत को जो है इतनी जो है सख्ती के साथ उस पर कमल पैरा हैं, और उसमें फ़ख्र मबाहत की बात और फ़ख्र के साथ जो है गाँव में लेकर जानवर को घूमना फिरना क्या वो कबूलियत के लिए जो है कोई अमल है? क्या वो कबूलियत के लिए शर्त है? लेकिन मेरे भाई उस कबूलियत के लिए शर्त जो है सबसे पहले जो है तौहीद परस्त होना, नमाज का पाबंद होना अजहद ज़रूरी है। मेरे अजीज दीनी भाई, मैंने कुरान के आयात में जो है पढ़कर मैंने आपको बतलाया कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जो है नमाज की क्या अहमियत थी, नमाज पर वो कैसे पाबंद थे। मेरे अजीज दीनी भाई, नमाज अगर हमारी ज़िंदगी से अगर गायब है, अगर कोई आदमी जो है नादार और गरीब है कुर्बानी नहीं दे सकता, लेकिन जो है उसकी नमाज़ ज़रूर कबूल होगी, लेकिन मालदार है साहब हैसियत है कुर्बानी भी दे सकता है, लेकिन नमाज नहीं पढ़ता कुर्बानी देता है, मेरा जिस दीनी भाई हो उसकी कुर्बानी हरगिज़ हरगिज़ रब की बारगाह में काबिल कबूल नहीं, रब की बारगाह में ऐसे शख्स की कुर्बानी हरगिज़ कबूल नहीं। मेरे अजीज़ दीनी भाई, बिल्कुल इसी तरह से इस बात का सख्ती के साथ ध्यान रखना कि हम जो है जो सात हिस्से गाय में हम मिल रहे हैं इसका हम जो है ख्याल नहीं रखते, बस सात का कोरम पूरा हुआ तो बस नहीं। मेरे भाइयों, उन सातों में से जो है नमाजी है कि नहीं, तौहीद परस्त है कि नहीं,
शिरक से पाक है कि नहीं, इसका ख़ास ख्याल रखना। हम जो है इसका किसी तरह का हम ख्याल नहीं रखते। मेरे अजीज दीनी भाइयों, कुर्बानी देने के साथ साथ कुर्बानी कैसे कबूल हो सकती, उसका भी जो है सख्ती के साथ पालन करना और उसकी फ़िक्र करनी चाहिए कि अल्लाह मुझे और आपको हमारे अपने कुर्बानियों को कबूल कर। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी कुर्बानियाँ कबूल फरमाए, उसके साथ साथ नमाज की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। वक़ुल क़ौल हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन अमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।